हाँ मम्मी, अगर तू फेल हुआ तो तू गया। मम्मी भैया के 95% आए हैं। अरे यार मेरे तो मार्क्स कैसे आ सकते हैं? मुझे तो पहले ही से पता था कि 95% आएगा। मैं तो तुझ पे बेवजह ही शक कर रही थी। बेटा मुझे पता था कि तू मेरा नाम रोशन करेगा। बेटा अब मैं तुझे बाइक दिलाऊंगी। एक मिनट मम्मी, मैंने गलती से आर्यन प्रजापति डाल दिया था। रुको मम्मी, मैं आर्यन गुप्ता डाल के देखता हूँ। मम्मी भैया फेल हैं। मम्मी भैया फेल हैं। एक मिनट मम्मी, एक मिनट मम्मी, a single paper cannot decide my future. The next day.